आ गए हम वापस आपको फिर से एंटरटेन करने। इस बार स्नीजिंग प्रैंक पार्ट 2 के साथ। जानते पहले पार्ट पे ज़्यादा व्यूज़ नहीं आए थे, पर तो भी रिएक्शन अच्छे आते हैं। सो होप आप वीडियो एंजॉय करो। और हम लोग सोच रहे थे एक नया सेगमेंट इंट्रोड्यूस करें, हिडन टैलेंट्स करके। तो अगर आपके पास या आपके किसी दोस्त के पास कोई हिडन टैलेंट है जो आप शोकेस करना चाहते हो यूट्यूब पे, सो फील फ्री टू कॉन्टैक्ट अस। हम लोग का ईमेल आईडी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ईमेल आईडी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप कांटेक्ट करो हमें, हम आपका वीडियो बनाएंगे और डालेंगे। होप अच्छा लगे सबको, और ये वीडियो लास्ट तक देखना।
अच्छा आया हो। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, नीचे कमेंट करना, आपके व्यूज़ दोस्तों के साथ शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना हमारे चैनल फिल्म मूवमेंट्स को। और हमारे लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे ट्विटर आईडी और हमारे इंस्टा आईडी को फॉलो करो, और मेरे पर्सनल अपडेट्स के लिए भी मेरा ट्विटर आईडी और मेरा इंस्टा आईडी फॉलो करो। सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ, लेटेस्ट अपडेट पाओ।